एथर जून रे नियंटिया वर्षा मौसुमी उपरे पड़िब एलिनोर प्रभाव। मौसुमी वर्षा ने पाणीपाग विभाग आकलन चिंता बढ़ाई देछि। वर्षा ऋतु आरंभ नहुणु बढ़िला चाषीर चिंता। पाणीपाग विभाग आकलन करिछि जे एथर जून रे नियंटिया वर्षा हबो। एलिनो प्रभाव रे सारा देश रे जून मासरे कमिबो वर्षार परिमाण। तेबे जून रु सेप्टेम्बर जाए वर्षा स्वाभाविक हेबो बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। सेपटे जून 4 तारिख सुधा दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु केरल छुईवा संभावना रही। एथर जून में नियंटिया वर्षा मौसुमी उपरे पड़िब एलिनोर प्रभाव। मौसुमी वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग आकलन चिंता बढ़ाई। दक्षिण पश्चिम मौसुमी वर्षा को नहीं पाणीपाग विभाग लंग रेंज फोरकास्ट आकलन करिछि जे चलित जून रे सारा देश में नियंटिया वर्षा संभावना रही। इंडियन ओशन डायपोल एवं एलिनो प्रभाव रे कमिब वर्षा। पाटनागढ़ नीरज पटेल, ग्राउंड प्लस।